हेलो दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है। हाल ही में हमने नवता थंडर ग्राइंडर खरीदा। जब हम Amazon पे स्क्रॉल कर रहे थे तो हमने अचानक ये प्रोडक्ट देखा। तो ये मिक्सर ग्राइंडर हमने अभी रिसेंटली परचेस किया है, तो इसी का आज हम रिव्यू करेंगे। मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि ये मिक्सर ग्राइंडर हमारे एक्सपेक्टेशन से बहुत ही बेटर है। मेरा मतलब है कि कौन जानता था कि एक मिक्सर ग्राइंडर हमारे खाने में इतना मतलब लाता है ना? तो चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। आप देख ही सकते हो बहुत ही बढ़िया पैकेजिंग के साथ ये मिक्सर ग्राइंडर आता है। तो चलिए बॉक्स ओपन करके देखते हैं कि बॉक्स में क्या क्या एक्सेसरीज अवेलेबल है। तो आप देख सकते हैं डबल पैकेजिंग के साथ ये आता है। आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर बहुत सारे फीचर्स मेंशन किए गए हैं, वो भी हम आपको सब दिखाएंगे। इसमें HVDC लो नॉइस टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है जो है फर्स्ट टाइम इन इंडिया, और ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट भी है। 800 वॉट्स का ये मिक्सर ग्राइंडर है। तो चलिए बॉक्स ओपन करते हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया पैकेजिंग के साथ प्रॉपरली एक्सेसरीज और जो मिक्सर ग्राइंडर है वो रखा गया है। साथ ही में आपको मिलता है एक यूज़र मैनुअल एंड वारंटी कार्ड। आपको मिलती है पूरी 12 महीनों की वारंटी। यह मिक्सर ग्राइंडर वाइट कलर वेरिएंट में आता है। 3 पिन पॉइंट प्लग भी इसके साथ आता है। सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन की। यह स्लीक कॉम्पैक्ट है। यह एक मजबूत मिक्सर ग्राइंडर है और सीरियस ग्राइंडिंग कर सकता है। साथ ही में बहुत ही बढ़िया वारंटी प्रोवाइड की गई है। यह जानना हमेशा अच्छा होता है कि कंपनी अपने मिक्सर ग्राइंडर के साथ खड़ी है। साथ ही में आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी स्टेनलेस स्टील के 3 जार्स, जिसमें आपको मिलते हैं लिक्विडाइजर जार, ड्राई ग्राइंडर जार एंड चटनी जार। साथ ही में आपको एक स्पतुला भी मिलता है। ट्रांसपेरेंट लिड प्रोवाइड किया गया है जिसकी मदद से आप अंदर का जो कंटेंट है वो आसानी से देख सकते हैं। आप देख सकते हैं ब्लेड्स का जो क्वालिटी है वो भी बहुत ही बढ़िया है। तो ये है सबसे बड़ा यानी कि लिक्विडाइजर जार। इसमें आप सूप, जूसेस, कॉकटेल्स, मिल्क शेक, प्यूरी और भी बहुत कुछ बना सकते हो। मीडियम साइज जो जार है वो है ड्राई ग्राइंडर जार, जिसमें आप ग्राउंड नट्स, ब्लैक पेपर, रोस्टेड कॉफ़ी सीड्स, टर्मरिक, कोरिएंडर, रेड चिलीज और भी बहुत कुछ ग्राइंड कर सकते हो। और लास्ट में सबसे छोटा जो है वो है चटनी जार, जिसमें आप धनिया, हरी चटनी, कोकोनट, ग्रीन चिलीज एक्सेट्रा आप ग्राइंड कर सकते हो। चटनी जार में अभी हम बनाएंगे ग्रीन चटनी। स्विच नॉब पे आप स्पीड 1, 2, 3 एंड विप भी आप कर सकते हो। इसके मोटर का बहुत ही कम आवाज आता है। ये आता है 800 वॉट कॉपर मोटर विद HVDC टेक्नोलॉजी, और मिक्सर ग्राइंडर प्रोवाइड करता है अनपैरेलल्ड पावर एंड एफिशिएंसी। आप देख सकते हैं चटनी कितने परफेक्टली ग्राइंड हो चुकी है। अभी हम ड्राई ग्राइंडर जार में ग्राउंड नट्स ग्राइंड करके दिखाते हैं। इसके मोटर पर आपको मिलती है पूरी 5 साल की वारंटी एंड एडिशनल 1 ईयर ओवरऑल वारंटी ब्रांड प्रोवाइड करता है। यह जो कंसिस्टेंसी प्रोवाइड करता है वो बहुत ही शानदार है। चाहे आप फाइन पाउडर के लिए जा रहे हो या फिर कोर्सर टेक्सचर के लिए, आश्चर्यजनक रूप से ये मिक्सर ग्राइंडर का जो आवाज़ है वो बहुत ही कम आता है। इस मिक्सर ग्राइंडर में आप आसानी से मीट मिन्सिंग कर सकते हो। ये फूड ग्रेड सेफ है। इसमें अर्गोनॉमिक हैंडल विद ग्रिप प्रोवाइड किया गया है जार्स को, और इसका जो डिज़ाइन है वो है रोबस्ट डिज़ाइन। आप देख सकते हैं ग्राउंड नट बहुत ही अच्छी तरह से ग्राइंड हो चुका है। अभी हम सबसे बड़े जार में यानी कि लिक्विडाइजर जार में बनाएंगे मक्खन। आप ये जार मिनिमम 1/3 भर सकते हो और मैक्सिमम हाफ ये जार आप फिल कर सकते हो। उसके ऊपर आपको फिल नहीं करना है। आपको लिड को हल्के हाथों से ऊपर से पकड़ना है। स्पीड आपको 1 पर रखना है और ग्रेजुअली आप स्पीड इंक्रीज कर सकते हो। कुछ ही सेकंड्स में मक्खन रेडी हो गया है। आपके किचन को ये मिक्सर ग्राइंडर बहुत ही बढ़िया लुक देता है। ये बहुत ही अच्छे क्वालिटी का मिक्सर ग्राइंडर है। ये इलेक्ट्रिसिटी भी लेस कंज्यूम करता है। अगर आप एक बहुत ही बढ़िया मिक्सर ग्राइंडर ढूंढ रहे हो तो आप इसका चुनाव जरूर कर सकते हो। अगर आपको नवता थंडर मिक्सर ग्राइंडर खरीदना है, वो भी डिस्काउंटेड प्राइस में, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो जरूर लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशंस ऑन कीजिए ताकि आपको तुरंत वीडियो अपडेट्स मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।